फिर सुबह लेके आ गया मैं गाड़ी अपनी सर्विस तो मैं हो गई। फिर मैं पेट्रोल से गाड़ी सर्विस करने गया। पहले तो मस्ती हो गई फिर उसके बाद भाई ने ले जाके साफ़ किया पहले पानी हवा मार, क्योंकि कपड़ा वहाँ ज़्यादा था नहीं, इसलिए मेरा भाई दोस्त मस्ती मस्ती में काम कर रहा था, उसको डिस्टर्ब कर रहा था भाई को। बार बार इतना मस्ती किया कि वो भाई तंग हो गया। फिर उसको उसने चाबी दी, वो आके गाड़ी चलाया। अभी थोड़ी देर बाद वो चाबी मांग लेगा भाई से मेरे। मस्ती। हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग चैनल। आज से हम लोग गाड़ी सर्विस कराने, अभी गाड़ी धुली जाएगी, उसके बाद सर्विस होगी। देखिए फुल वीडियो। और तो खूब करके डाला गया है, ये धुलती है। गाड़ी चलो कौन सा यार 60। हाँ हाँ यार चाबी तक देते भाई तोरे यार। भाई गई है यार। भाई घर कहाँ पता है? आवाज दिया है क्या कैसी है भाई? आराम से जा भगाया जिन अरे सारे जौने मन एक गाड़ी दे दे भाई। चल रहा एक लेंगे तो गिरा पड़ा ना यह बत्ती है यार, आराम ही है गिरत रहा थी।